हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। मैं आशा करूँगा आप सब अच्छे होंगे। अगर आप अच्छे नहीं हो तो मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा आप जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाओ। तो गाइस यहाँ पर मेरे पास एम्पलीफायर रिपेयरिंग के लिए आया है चॉइस DPA 2070। ठीक है गाइस, इसके अंदर क्या मसला है मैं आपको बताऊँगा। इसके अंदर क्या होता है गाइस, जो 220 वाट करंट आता है तो जो 2 फेस का है वो इसमें अंदर करंट आ गया है। मतलब फुल लाइट के चक्कर में जो एम्पलीफायर से जितना करंट मिलना चाहिए उससे हाई वोल्टेज मिल गया, फेस टू फेस लगा दिया कस्टमर ने, इसलिए इसका जो अंदर पार्ट्स है वो जल गया है। तो मैं आपको कैसे रिपेयरिंग करना है इस वीडियो में दिखाऊंगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये सबसे पहले आप देख सकते हो, इसको आपने ओपन कर लेना है। ठीक है, तो फर्स्ट में गाइस क्या करना है, आपने आर्टिफिशियल क्या जला हुआ है वो आपको देखना है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर हम चेक करेंगे, ट्रांजिस्टर्स वगैरह सब ओके दिख रहे हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम जो बोर्ड है इसके अंदर चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम बोर्ड के अंदर भी देखते हैं, कुछ भी जला हुआ नहीं दिख रहा है। ठीक है गाइस, कुछ भी जला हुआ नहीं दिख रहा है, आईसी वगैरह सब ओके दिख रहा है। यहाँ पे फेस भी देख सकते हो आप। और ये ट्रांसफार्मर है 240 वाट 2200 वाट। ठीक है, और यहाँ पर हम जो ये देखते हैं डायोड का, 4 डायोड का जो AC से DC, इसके अंदर AC करंट जाता है और ये DC करंट आगे प्रदान करता है। जो ये जल चुका है, मैं आपको यहाँ से साइड से दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे मैं इसकी फ्लैश लाइट ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो साइड में ये जल चुका है गाइस। ये वायर भी खुल चुका था जब हमने इसको ओपन करा था, तो मैं चारों वायर खोल के इसको चेंज करके दिखता हूँ जो हमारा एम्पलीफायर का फॉल्ट है वो सही होता है नहीं। ठीक है, इस तो मैं इसको जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये लगा हुआ था ये गाइस पूरी तरह से जल चुका है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसको हम चेक करेंगे गाइस मल्टीमीटर से। तो मल्टीमीटर से चेक करने के लिए गाइस कुछ भी नहीं करना है, आपको मल्टीमीटर को बजर की रेंज में सेट करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ इसको चेक कैसे करना है। गाइस बहुत सारे बंदों को चेक करना नहीं आता है, बट मैं आपको दिखाऊँगा कैसे इसको चेक कर लेना है। ठीक है गाइस, तो इसको चेक करने के लिए बहुत ही ईजी है। इसके अंदर गाइस यहाँ पे साइड में नंबर भी दिया गया होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, तो इसके जो नंबर से गाइस वो मुझे नहीं दिख रहे, तो मैं इसको पहले इसको स्क्रू से ओपन कर लूँगा, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, यहाँ पर गाइस हमने जो इसका ये जो है डायोड का, इसको हम बाहर निकाल लेंगे और इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे। देखो मल्टीमीटर दिखता चेक करना फिर मने होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह पूरी तरह से पीछे भी जो है इसका जो पेस्ट होता है वो भी ऐसा पूरी तरह से सूख चुका है और यहाँ पर कोई भी नंबर्स नहीं दिए गए। इसको कैसे लगाना ये भी आपको मैं दिखाऊंगा। अगर आप इसको गलत लगा दोगे जो डाउट है वो भी इसमें ख़राब हो जाएंगे। तो आपको जैसे लगा हुआ, जैसे आपने निकाला था सोल्डरिंग से, वैसे आपको लगाना है। यहाँ पर मैं इसको साफ़ कर लूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है प्लस, ये वाला प्लस है और इसके सामने जो जस्ट है वो माइनस वाला है और यहाँ पर AC लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो AC वाले वायर है एक यहाँ पे लगेगा और एक यहाँ पे लगेगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ गाइस AC DC वाला जो एम्पलीफायर में है कौन से वायर होते हैं। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस ये वाला जो दोनों वायर है ये प्लस वाला है जो मैंने आपको इसमें डायोड में दिखाया था, और ये वाला जो है ये माइनस वाला है। ठीक है, ये दोनों कैपेसिटर से आ रहे हैं और जो दोनों वायर हैं ये ट्रांसफार्मर के, ये AC के हैं। ठीक है, जो AC है एक ऊपर लगा देना और एक नीचे है, तो दोनों गाइस AC DC का कनेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार चेक करके दिखाता हूँ इसको मल्टीमीटर से कैसे चेक करना है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर आपको मल्टीमीटर को बजर की रेंज में सेट करना है। ठीक है, यहाँ पर बजर की रेंज में सेट कर लेना है और यहाँ पर इसको ये जो प्लस वाला है और ये माइनस वाला सिरा है इसको आप दे सकते हो। यहाँ पर जो ये प्लस वाला है यहाँ पर
डायोड के अंदर। ठीक है, मैं ब्लर हो रहा है बता रहा हूँ। ये जो प्लस वाला है यहाँ पर आपको प्लस वाला लगा देना है, और ये जो माइनस वाला इसके सामने जस्ट है, यहाँ पे आपको चेक करना है। ठीक है, तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कोई भी रीडिंग्स नहीं बता रहा है। ठीक है, तो हम इसका पोलरिटी चेंज करके देखेंगे अब। तो यहाँ पर भी इसका कोई भी रीडिंग नहीं बता रहा है, यानी कि जो ये हमारा डायोड है ये ख़राब हो चुका है। ठीक है, तो इसको हम चेंज करेंगे। अब हमारे पास ये नया वाला है। ठीक है गाइस, यहाँ पे नया प्लस वाला ये वाला है, और इसके सामने जस्ट माइनस वाला है। तो हम इसको अब चेक करेंगे गाइस। देख सकते हो आप, यहाँ पे प्लस वाला लगा देंगे और इस पर माइनस वाला। तो यहाँ पर भी इसमें भी कोई रीडिंग नहीं बता रहा है। ठीक है, अब हम चेंज करेंगे। तो गाइस देख सकते हो, जब हमने पोलरिटी चेंज करी तो यहाँ पर रीडिंग बता रहा है, यानी कि जो हमारे ये जो है डायोड है ये चालू है। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो चॉइस की 150 वाट की यही मशीन है। तो हमने जो है ब्रिज रेक्टिफायर था ये ख़राब हो चुका था, ये हमने चेंज कर दिया है। उसके बाद हम चेक करेंगे। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर गाइस जो ब्रिज रेक्टिफायर वो हमने चेंज करने के बाद अब हम चेक करेंगे इसका साउंड कैसा आता है। हेलो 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 हेलो। तो गाइस यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर चेंज करने के बाद जो हमारा मशीन है वो ओके हो चुका है। वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।